हेलो दोस्तों, आज मैं खांसी के लिए आपके साथ एक बहुत ही सरल तरीके का उपाय शेयर करने जा रही हूँ। ये मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको नाइफ़ की सहायता से अच्छे से छील लिया है। ये छील गया है। इसको कद्दूकस के छोटे वाले छिद्र की तरफ से इसको कद्दूकस करेंगे। तो ये खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर सूखी खांसी हो, काली खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, सबके लिए बहुत फ़ायदा करता है। इसको हम कांटे की सहायता से इसको इस तरीके से निकाल लेंगे, क्योंकि निकालने में दिक्कत होती है। अब इसको हम छलनी की सहायता से इसका रस निकाल लेंगे। ये बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। बच्चों को उम्र के हिसाब से आपको थोड़ा देना है, दिन में 2 या 3 बार दे दीजिए। बड़े हैं, बड़ों के हिसाब से देना चाहिए। खांसी में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, किसी भी तरीके की खांसी हो। ये मेरी दादी माँ के टाइम से ही देखियो, उस पर मैंने रस निकाल लिया है। अब इसमें हम शहद 1 चम्मच मिलाएंगे। जैसे रस के अकॉर्डिंग हम इसमें शहद मिला सकते हैं, ज़्यादा या कम कर सकते हैं। ये देखिए, हमने 1 चम्मच शहद इसमें मिला लिया है। एक चुटकी इसमें काला नमक भी मिलाएंगे। काला नमक खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसको अच्छे से हमने मिला लिया, मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इसको अगर छोटा बच्चा है तो उसको थोड़ी सी क्वांटिटी में देना है, बड़े हैं तो उसके हिसाब से ही देना है। दिन में 2 या 3 बार इसको दें तो खांसी में बहुत फ़ायदा लगेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना।